अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करने लगी हूँ जो आपके नाश्ते को शानदार बना देगी। मटन निहारी। अगर आप एक रिच फ्लेवर और ट्रेडिशनल पाकिस्तानी कुजीन का मज़ा लेना चाहते हैं तो ये मटन निहारी बेस्ट है। इसको बनाना शुरू करते हैं और इसके लिए जो चीज़ें चाहिए वो मटन, लहसुन, प्याज, मैदा, कॉर्नफ्लोर और इसमें जो निहारी मसाला है वो हम खुद बनाएंगे। और इसके लिए ये 2 बादियान के फूल, 4 छोटी इलायची, 2 दालचीनी के टुकड़े और ये तेज़पात। इनको हम साबित यूज़ करेंगे और जो प्लेट में मसाले हैं वो 1 टेबलस्पून साबित धनिया, 1 टीस्पून सौंफ, 1 टेबलस्पून ज़ीरा, थोड़ी सी जवत्री, 10 काली मिर्च, 5 लौंग, हाफ़ टी स्पून अदरक पाउडर, 1 टेबलस्पून सूंठ यानी खुश्क अदरक। अदरक और सूंठ का मैंने पाउडर लिया और बाकी मसालों को पीस कर इनका पाउडर बना लेंगे। ये जो गोश्त लिया है इसमें मैंने नली यूज़ की है, नली से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब इसको बनाना शुरू करते हैं और इसके लिए सबसे पहले प्रेशर कुकर में 1 कप भरकर ऑयल का डाल देते हैं और ऑयल गर्म होने के बाद बादियान के फूल, छोटी इलायची, दालचीनी और तेज़पात डालकर फ्राई कर लेते हैं। और ये 2 मीडियम साइज़ प्याज डाल दिए हैं और इनका कलर गोल्डन होने तक इन्हें फ्राई करेंगे। अब इसमें जो तेज़पात है इनको निकाल लेते हैं और फिर इनको आगे नेक्स्ट स्टेप में यूज़ करेंगे। अब इसमें गोश्त डाल देते हैं और गोश्त डालने के बाद इसमें सिर्फ एक बार चम्मच चलाएंगे और फिर इसमें 2 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देते हैं और फिर इसको अच्छी तरह फ्राई कर लेते हैं। इनको फ्राई करने के बाद इसमें मसाले ऐड कर देते हैं। 1 टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, नमक हस्बे ज़ायका। अब इनको मिक्स कर लेते हैं और फिर 2 मिनट इन मसालों को भून लेते हैं। ये अच्छी तरह फ्राई हो गए हैं। अब जो निहारी मसाला बनाया है वो इसमें डाल देते हैं और फिर फ्राई कर लेते हैं। इस निहारी मसाले में जो हमने सूंठ यूज़ की है वो इस निहारी का मेन मसाला है। अगर सूंठ को स्किप कर दें तो निहारी में कभी भी वो टेस्ट नहीं आएगा जो निहारी का एक स्पेसिफिक टेस्ट होता है। अब इसमें पानी डाल देते हैं। ये तकरीबन 1 लीटर पानी है जो मैंने इसमें ऐड किया है। अब ये तेज़पात दोबारा डाल देते हैं इसमें और फिर प्रेशर कुकर बंद करके 30 मिनट के लिए सीटी लगा देते हैं। और अब सॉल्यूशन तैयार कर लेते हैं। इसके लिए 3 चम्मच मैदा लिया है और 1 चम्मच कॉर्नफ्लोर। अब इसमें आधा गिलास पानी डाल देते हैं और फिर इसको मिक्स कर लेते हैं। इसको बहुत अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि इसके अंदर जो गुठलियाँ वगैरह हैं ये सब ख़त्म हो जाएं। ये देखिए इस तरह से इसका सॉल्यूशन तैयार करना है। 30 मिनट हो गए हैं। अब प्रेशर कुकर का ढक्कन खोल देते हैं। गोश्त देखें 100% गल चुका है और ऑयल भी ऊपर आ गया है। अब हमने यहाँ पर इसमें फ़ौरन चम्मच नहीं चलाना। ये जो ऑयल ऊपर आया है तकरीबन 1 चम्मच इसमें से निकाल लेते हैं और फिर इसको थोड़ी देर बाद यूज़ करते हैं। अब फ्लेम को हाई कर देते हैं और 1 चम्मच लेमन जूस डाल देते हैं और इसके बाद जो मैदा और कॉर्नफ्लोर का सॉल्यूशन बनाया है वो डाल देते हैं। इसको थोड़ा-थोड़ा डालना है और मुसलसल चम्मच चलाते रहेंगे ताकि इसके अंदर गुठलियाँ ना बनें। ये सॉल्यूशन जो हम इसमें डाल रहे हैं इसमें स्टार्च है, ये ऑयल को फ़ौरन सक कर लेता है। इसमें लेमन जूस इसलिए डाला है ये ऑयल को सक नहीं होने देगा। अब इसको कवर कर देते हैं और मीडियम टू लो फ्लेम पर 10 मिनट इसे पकाएंगे। 10 मिनट हो गए हैं। अब इसका ढक्कन हटा देते हैं। बहुत ज़बरदस्त खुशबू आ रही है। अब इसे सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। मटन निहारी अपने रिच फ्लेवर और टेंडर मीट की वजह से ही फेमस है। ये देखें मीट को हमने इतना टेंडर किया है कि ये नली से अलग हो रहा है। निहारी का असल मज़ा ही तब है कि इसमें मीट गलकर रेशम की तरह हो जाए।
तो ये देखें कितना ज़बरदस्त मीट टेंडर हुआ है। अब हमने जो ऑयल निकाला था वो इसके ऊपर डाल देते हैं। सेम इसी रेसिपी को आप बीफ में भी बना सकते हैं। अदरक स्टिक्स, सब्ज़ मिर्च, लेमन स्लाइस और सब्ज़ धनिया से इसको गार्निश करते हैं और फिर गर्मा गर्म सर्व करते हैं। ये हमारी जायके से भरपूर मटन नेहारी, नली नेहारी तैयार है। इसे आप गर्मा गर्म रोटी या नान के साथ नाश्ते में सर्व करें और अपने नाश्ते को इस नेहारी से शानदार बनाएं। अल्लाह हाफिज़।